हेलो हाय, मैं हूँ शारदा झा। आप लोग गुवाहाटी जाना चाहते हैं तो जीएस रोड पे प्रिया पैलेस है, अब वहाँ आप रुकिएगा। बहुत अच्छा होटल है, रीजनेबल प्राइस है और वहाँ से आपको कामाख्या माता दर्शन भी हो जाएगा क्योंकि वहाँ से दूरी कम है। और मेरी तो फर्स्ट चॉइस है कि मैं अगर दोबारा जाऊँ तो वहीं रुकूँगी, और आप लोग भी अगर जा रहे हैं तो वहाँ ज़रूर रुकिएगा। मैं इसमें फ़ोटो शेयर कर रही हूँ, वीडियो शेयर कर रही हूँ। होटल प्रिया पैलेस। धन्यवाद।